नमस्कार, लोकमत राजस्थान में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं आपके साथ मोनिका राठौड़। आइए रुक करेंगे आज की कुछ खास खबरों की ओर। भारतीय जनता पार्टी राजस्थान के प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़ ने विपक्षी दलों पर तीखा हमला बोलते हुए कहा कि देश में अनेक राजनीतिक पार्टियां मौजूद है, लेकिन इनमें से कई पार्टियां केवल एक परिवार के भरण पोषण के लिए काम कर रही हैं। उन्होंने कांग्रेस का नाम लेते हुए कहा कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी, रॉबर्ट वाड्रा और लालू यादव समेत कई नेता जमानत पर हैं। ऐसे लोग जो अपने परिवार के भरण पोषण के लिए राजनीति करते हैं, उनका राजनीतिक शुद्धिकरण करना आवश्यक है। ईडी की कार्रवाई और नेशनल हेराल्ड मामले पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि ये मामला 1937 से जुड़ा है और इसमें कांग्रेस के 5 शेयर होल्डर बताए जाते हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि नियमों की धज्जियां उड़ाते हुए 38% शेयर राहुल गांधी के पास ट्रांसफर कर दिए गए। केवल 50 लाख रुपए में करोड़ों की संपत्ति का हस्तांतरण किया गया था। यही गांधी मॉडल ऑफ डेवलपमेंट है। नेशनल हेराल्ड केस में सोनिया गांधी और राहुल गांधी के खिलाफ ईडी की चार्जशीट दाखिल होने से नाराज कांग्रेस नेताओं ने जयपुर में बड़ा प्रदर्शन किया, जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी शामिल हुए। इसी दौरान पूर्व सीएम अशोक गहलोत ने कहा कि देश में इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है जैसे कोई बहुत बड़ा घोटाला हो गया है। भाजपा बार बार लोकतंत्र की हत्या करने का काम कर रही है, ये बहुत खतरनाक है। ईडी पहले भी इस मामले की जांच कर चुकी है। सोनिया गांधी और राहुल गांधी को क्लीन चिट भी मिल चुकी है, लेकिन अब फिर से मामला शुरू कर दिया है। ये झूठा मामला है, इसमें कोई दम नहीं है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने राजस्थान पुलिस स्थापना दिवस के अवसर पर पुलिसकर्मियों को बड़ी सौगातें दी हैं। बुधवार को आरपीए जयपुर में आयोजित समारोह में मुख्यमंत्री ने पुलिसकर्मियों को समाज के असली नायक बताते हुए वर्दी और मैस भत्ते में वृद्धि की घोषणा की है। साथ ही पुलिसकर्मियों को अब सेमी डिलक्स बसों में भी निःशुल्क यात्रा की सुविधा मिलेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि पुलिस की वर्दी केवल एक कपड़ा नहीं, बल्कि जिम्मेदारी, वचन और जीवन का अर्थ है। उन्होंने पुलिसकर्मियों के साहस, सेवा भावना और बलिदान को नमन करते हुए कहा कि हर आपदा और संकट में सबसे पहले पुलिसकर्मी ही जनता की सुरक्षा में खड़े नजर आते हैं। दोषा विधायक दीनदयाल बैरवा से फोन पर अभद्रता और धमकी देने का मामला सामने आया है। इसके बाद विधायक ने घटनाक्रम की मौखिक जानकारी पुलिस को दी है। हालांकि धमकी देने वाला शख्स कौन है और किस उद्देश्य से धमकी दी, इसकी जानकारी नहीं मिली है। फिलहाल समर्थकों ने मामले में आरोपी के खिलाफ कार्रवाई और विधायक को सुरक्षा मुहैया कराने की मांग की है। जानकारी के अनुसार अज्ञात युवक ने विधायक डीसी बैरवा के मोबाइल पर कॉल कर अभद्रता की और गाली गलौज करते हुए धमकाया। इसे लेकर विधायक ने पुलिस को मौखिक जानकारी दी। बाद में लिखित में शिकायत देने की बात कही जा रही है। नेशनल हेराल्ड मामले में सोनिया गांधी और राहुल गांधी के खिलाफ चार्जशीट के बाद पूरे देश भर में कांग्रेस ने विरोध प्रदर्शन किया। वहीं आज जयपुर में भी ईडी दफ्तर के बाहर कांग्रेस ने बड़ा प्रदर्शन किया। यहां इस प्रदर्शन में पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली और अन्य कांग्रेसी विधायक एवं कार्यकर्ता जुटे। इसी दौरान यहां बीजेपी नेता की पिटाई से चर्चा में आई इंदिरा मीणा ने भी अपनी भड़ास मंच से निकाली। इसी दौरान उन्होंने कहा कि मैं अपनी पार्टी से नाराज हूं। उन्होंने कहा 5 साल हमारी सरकार रही, हमारी सरकार ने भाजपा के नेताओं पर कार्रवाई नहीं की। अब गांधीवादी तरीके से चलने का समय गया है। अब ईंट का जवाब पत्थर से देने का समय आ गया है। उन्होंने कहा कि अगली बार हमारी सरकार आए तो इनका इलाज करने की जरूरत है। अधिकारी जो हमारी सरकार के समय मलाई खा रहे थे, उनका रवैया बदल गया है। इंदिरा ने कहा कि भाजपा किन्हीं को थोड़ी भी अच्छी नहीं लगती हो तो आप पार्टी में मत रहो। महादेव बैटिंग ऐप मामले में छत्तीसगढ़ से आई ईडी की टीम ने बुधवार को जयपुर में ड्राई फ्रूट व्यापारी के घर पर छापा मारा। सोडाला स्थित एप्पल रेजिडेंसी में व्यापारी भरत दादिच के फ्लैट पर ईडी की टीम ने सर्च किया। इसी दौरान टीम के साथ सुरक्षा बल भी तैनात रहा। दरअसल आज महादेव बैटिंग ऐप से जुड़े लोगों के 60 ठिकानों पर सर्च की जा रही है। ये कार्रवाई छत्तीसगढ़, भोपाल, कोलकाता, दिल्ली और राजस्थान में एक साथ चल रही है। सूत्रों के अनुसार कई बड़े नेताओं, सीनियर ब्यूरोक्रेट्स, पुलिस अधिकारियों, महादेव बुक के मुख्य संचालकों और अन्य व्यक्तियों के ठिकानों पर रेड डाली गई है। ईडी को जयपुर से मनी लॉन्ड्रिंग, क्रिप्टो करेंसी और सेल कंपनियों से जुड़े सबूत मिले थे। इसी आधार पर यह कार्रवाई की जा रही है। जयपुर के कई बड़े व्यापारी भी ईडी के रडार पर हैं, जिनके खाते महादेव बैटिंग ऐप से जुड़े पाए गए हैं। आरयूएचएस अस्पताल में अव्यवस्थाओं को लेकर मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के फोन के बाद चिकित्सा शिक्षा सचिव अम्बरीश कुमार ने बड़ा एक्शन लिया है। काम में लापरवाही के चलते विभागीय कार्रवाई की गई है।
राजस्थान यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ एंड साइंसेज हॉस्पिटल में नियुक्त कार्यवाहक अधीक्षक डॉक्टर महेंद्र कुमार बेनाडा को पद से हटा दिया है। उनकी जगह जयपुरिया हॉस्पिटल अधीक्षक डॉक्टर महेश मंगल को अतिरिक्त चार्ज सौंपा है। इसके साथ ही माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट के सहायक प्रोफेसर डॉक्टर जितेंद्र पंडा को पद से निलंबित किया है। गौरतलब है कि RUHS अस्पताल में अव्यवस्थाओं को लेकर मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने चिकित्सा शिक्षा सचिव अम्बरीश कुमार को फोन किया था, जिसमें सीएम ने RUHS में बिना एयर कंडीशनर ऑपरेशन किए जाने पर जवाब तलब किया और पूछा, मरीजों को कुछ हुआ तो कौन जिम्मेदार होगा। जैसलमेर में राजस्थान पुलिस स्थापना दिवस पर कांस्टेबल जयराम को सम्मानित किया गया। कांस्टेबल जयराम को पुलिस अधीक्षक ने उत्तम सेवा पदक से सम्मानित किया है। आज समारोह के दौरान पुलिस अधीक्षक सुधीर चौधरी ने कांस्टेबल जयराम को ये सेवा पदक दिया। ये सम्मान उनके द्वारा पुलिस विभाग में सराहनीय कार्य एवं अभी तक की बेदाग पुलिस सेवा देने के लिए दिया गया। आपको बता दें, ये जिला स्तरीय कार्यक्रम पुलिस लाइन जैसलमेर में किया गया। फिलहाल के लिए इतना ही, फिर लौटेंगे एक नए सच के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।